ख्वाब में बारिश देखना किस चीज की अलामत हो सकती है? इसका जवाब है रहमत। ख्वाब में ऊंट देखना किस चीज की अलामत हो सकती है? इसका जवाब है सब्र। ख्वाब में अंधेरा देखना किस चीज की अलामत है? इसका जवाब है गम। ख्वाब में दरख्त लगाना किस बात की अलामत हो सकती है? इसका जवाब है नेकी। ख्वाब में जूते खो जाना किस बात की अलामत है? इसका जवाब है रुकावट। ख्वाब में शहद देखना किस चीज की अलामत है? इसका जवाब आप कमेंट में दें।